ये है स्कॉर्पियो 7, ये हमारे पास आई है। इसमें बहुत ज़्यादा टक टक साउंड आ रही है। अगर रेस लीजिएगा, टक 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 आवाज़ आ रही है। हमने इसका चेम्बर खोला, चेक कर तो रहा हूँ। एक ये नंबर हमने देखा कि इसका 1 नंबर का कनेक्टिंग बेरिंग पूरा चिपक गया और पूरा घिस गया। ठीक है, कभी ऐसा हुआ हो। ये पूरा यहीं से साउंड आ रहा है। मैंने इसको हिला कर देखा, ये टक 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 बहुत ज़्यादा इसमें प्ले है। इसको हिलाने से पूरा आवाज़ आ रही है टक टक की। अभी आपको आवाज़ सुनाते हैं, ये सुनिएगा। टक टक सी आवाज़ आ रही है। यही साउंड रेस करने पे आ रहा था आवाज़। बहुत ज़्यादा साउंड है, रेस करने पे ही पूरा साउंड टक टक से टक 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 से आ रहा था। ये बेरिंग पूरा चिपक गया है। ये बेरिंग पूरा करेंग में चिपक गया है। इसको बेरिंग को निकालेंगे और करेंग को पेपर और कपड़ा लगा के उसको पॉलिश करेंगे। ठीक है, और ये हमने निकाला, ये देखिए कि इसका क्या हाल हुआ है। हो सकता है कि बिना ऑयल का चला होगा या हीट हुई होगी गाड़ी। ठीक है, हालांकि दूसरे मिस्त्री के पास गया था तो उन्होंने सीधा इंजन खोलने को बोला, तो दूसरे के किसी के थ्रू आया अपने पास, तो हमने कहा सर इंजन नहीं खोलना पड़ेगा, ये हो जाएगा, और कर दिया। उसके बाद देखिए साउंड आप, बहुत मस्त हो गया, कोई दिक्कत नहीं। तो देखिए मज़ा आ गया, कस्टमर भी खुश हो गया। ओके, लाइक सब्सक्राइब, धन्यवाद।